A very good evening to all of you. Please confirm if I am audible. Yes, ma'am, you are audible. Okay. Let's proceed then. Welcome to Jatin Judiciary classes. Today we have a demo session on CRPC. In this whole 1 hour, we'll try to overview the subject and we'll try to find out as to what it actually contains. Firstly, before starting the discussion on the subject, let me tell you a few things. That this is the specialty of law, irrespective of the subject matter. That whenever you are going to any specific law, be it CRPC, be it CPC, Indian Evidence Act, IPC, or any other law whatsoever, first thing first, you must make an attempt to know three things about the subject. What, when, and why. These three W's should be answered. Now, as today we are having the discussion on CRPC, so we'll try to be stuck at CRPC only. These topics are not relevant for today's discussion. Now, CRPC means the Code of Criminal Procedure 1973. Now see, as the title suggests, that this is a code prescribing the procedure regarding something relating to crimes or criminals. There are two terms, crimes and criminals. The term crime has been defined under various laws. Section 40 of IPC defines crime or defines offense as any act or omission prohibited by IPC is a crime, right? But if you see section 2N of CRPC, the definition of crime or the definition of offense is broad here. It does not include only those acts and omissions which are prohibited under IPC, but it includes other acts and omissions also which are prohibited by other laws. Right, IPC ke andar unhi acts ko hum crime manenge jin acts ko IPC prohibit karta hai. For example, act of theft, act of kidnapping, act of murder, culpable homicide. These acts are crime because these acts are prohibited by IPC. But question comes that does the subject CRPC only deal with those crimes which are mentioned in IPC? The answer is no. For that purpose, we trace the definition from section 2N of CRPC, which says that not only the IPC, but other laws also, which declares certain acts and omissions as crime, shall be tried here. Ye baat dhyan rakhna. IPC is a substantive law which provides you the definition of certain offenses and their punishments. In short, IPC helps you or helps the court to determine the rights, liabilities, and duties of an individual. अगर क्राइम प्रूव हो गया तो क्या ड्यूटी है, क्या लाइबिलिटी है. अगर प्रूव हो जाता है कि आपके अगेंस्ट क्राइम हुआ है, आप विक्टिम है, तो आपके क्या राइट बनेंगे. पनिशमेंट तो मिलेगी ही रॉन्ग डूअर को, साथ में आपको कॉम्पेंसेशन भी मिल सकता है, राइट. आईपीसी इज अ सब्सटैंटिव.
लेकिन यही से क्या सिर्फ सब्सटेंटिव लॉज के अंदर प्रोविजंस डाल देना दैट दिस क्राइम हैज दिस मच पनिशमेंट और दिस क्राइम हैज दिस मच फाइन, इज इट इनफ? नो. दैट्स व्हाई वी ऑलवेज से दैट अनलेस देयर इज अ यूनिफॉर्म मशीनरी और अनलेस देयर इज अ स्ट्रिक्ट प्रोसीजर टू एनफोर्स the rights and liabilities, you can also write it down, that unless there is a uniform mechanism or procedure to enforce the rights and liabilities, there is no use of substantive law. आपने आईपीसी को सब्सटेंटिव लॉ कहा क्यों? सब्सटेंटिव लॉ का क्या मतलब है? जो आपको राइट्स एंड लाइबिलिटीज डिफाइन करके दे रहा है कि अगर आप चोरी करते हैं तो वो प्रोहिबिटेड एक्ट है, प्रूव हो जाता है तो आपकी लाइबिलिटी बनी, ठीक है? राइट्स एंड ड्यूटीज बता रहे हैं. सब्सटेंटिव लॉ जब तक आप उनको एनफोर्स नहीं कर दोगे, जब तक आप अपनी राइट्स एंड लाइबिलिटीज को एग्जीक्यूट नहीं करा पाओगे, क्या सिर्फ थ्योरी में आपने राइट्स मेंशन कर दिए काफी है? द आंसर इज नो. तो ये जो मैंने वर्ड लिखा है यूनिफॉर्म मैकेनिज्म, हमें एक मशीनरी की जरूरत है, हमें एक प्रोसीजर की जरूरत है. वो कहाँ से आएगा? वो यहां से आएगा, आईपीसी एंड अदर क्रिमिनल लॉज. अब आप कहोगे कि बाकी के क्रिमिनल लॉज कौन से हैं? बहुत सारे हैं, देर इज नो सिंगल नेम टू इट, राइट? कोई भी आप ले सकते हो. प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट, नाउ जे जे एक्ट, जुवेनाइल जस्टिस एक्ट जिसको आप कहते हो, प्रोहिबिशन ऑफ चाइल्ड मैरिज, राइट? इसके अलावा पॉक्सो, प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन फ्रॉम सेक्सुअल ऑफेंसेस, सेक्सुअल हरासमेंट ऑफ वुमेन एट वर्क प्लेसेस. सो देर आर मेनी अदर क्रिमिनल लॉज ऑल्सो विच शैल डिराइव देयर प्रोसीजर फ्रॉम सीआरपीसी ओनली. ऐसा मैंने नहीं, ऐसा Section 3 ऑफ सीआरपीसी ने हमें बताया. दोज हु आर हैविंग देयर बेयर एक्ट्स इन देयर हैंड कैन चेक इट. Section 3 और Section 4 आपको बताएंगे कि किस तरीके के कोड्स हमने बनाए और वो कोड्स क्या सिर्फ आईपीसी में दिए गए ऑफेंसेस को ट्राई करेंगे, या क्या सिर्फ आईपीसी में दिए गए प्रोसीजर, सॉरी, क्या सिर्फ आईपीसी में दिए गए ऑफेंसेस का प्रोसीजर देंगे? नहीं, आईपीसी के अलावा जितने भी क्रिमिनल लॉज हैं, ये जो कोड्स हमने Section 3 में बनाई, यही कोड Section 4 में जाकर आईपीसी एज वेल एज अदर क्रिमिनल लॉज के अंदर दिए गए ऑफेंसेस को ट्राई करेंगे. सो Section 3 read with Section 4. Now we have got two terms, substantive laws and procedural laws. हम यही term पढ़ते आते हैं, हमें लगता है procedural law है CRPC. See, substantive law we have already discussed, rights, duties, liabilities. प्रोसीजरल लॉ का क्या मतलब है? जो आपको मशीनरी देता है. मशीनरी क्या है यहाँ पर? कोर्ट्स, पुलिस, प्रोसिक्यूटर्स, दीज आर दी अथॉरिटीज दैट हेल्प दी पार्टीज टू क्लेम जस्टिस, राइट? देन देर आर सर्टेन रूल्स. रूल्स किसके रिगार्डिंग? जो आपको प्रोसीजर देंगे कि अगर आपका ऑफेंस जिसकी सजा 3 साल से कम है तो वो किस कोर्ट में ट्राई किया जाएगा, 3 साल से ज्यादा है लेकिन 7 साल से कम है
तो वो जुडिशियल मैजिस्ट्रेट फर्स्ट फर्स्ट क्लास की कोर्ट में जाएगा. इफ द मैटर इज पनिश इफ द ऑफेंस इज पनिशेबल विद मोर देन 7 years पनिशमेंट देन सच ऑफेंस शैल बी ट्राइड इन द कोर्ट्स ऑफ सेशन. तो ये प्रोसीजर है. फिर कोर्ट में आपका केस पहुंचा तो क्या कोर्ट फर्स्ट डे पे ही पार्टीज की बात सुन के जजमेंट दे देगी? नो. देयर शैल बी कंप्लीट एविडेंस प्रोसीडिंग्स, एविडेंस शैल बी रिकॉर्डेड. तो वो एक प्रोसीजर है, वो एक सीरीज में आपको बताया गया. अलग अलग चैप्टर है जहां पर आपको इन्वेस्टिगेशन, इंक्वायरी एंड ट्रायल बताया गया. ये तीनों ही प्रोसीजर का पार्ट है जो अल्टीमेटली एक कॉन्क्लूजन पर पहुंचेंगे जिसको हम क्या कहते हैं, जजमेंट. पर सवाल आता है कि सीआरपीसी में ये जो पी है, दिस पी स्टैंड्स फॉर प्रोसीजर, बट इज सीआरपीसी कंप्लीटली प्रोसीजरल इन नेचर? कैन एनीबडी आंसर दिस क्वेश्चन? नो मैम, ओके, सो समबडी सेइंग नो, द आंसर इज करेक्ट. सीआरपीसी इज प्रोसीजरल बट नॉट कंप्लीटली प्रोसीजरल. देर आर फ्यू सब्सटैंटिव प्रोविजन ऑल्सो. वो सब्सटैंटिव प्रोविजन क्या है वो हम डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले आप ये समझिए कि उन सब्सटैंटिव प्रोविजन की वजह से अगर कोई पूछे कि एक मोस्ट अप्रोप्रिएट टर्म बताइए जो सीआरपीसी के लिए यूज होना चाहिए, तो हम क्या वर्ड यूज करेंगे? दैट सीआरपीसी इज एन एडजेक्टिव लॉ. कुछ लोग इसको एंसिलरी लॉज भी कहते हैं. एडजेक्टिव का क्या मतलब है? दैट इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ प्रोसीजरल एज वेल एज सब्सटेंटिव. सब्सटेंटिव आप कि वो सब्सटेंटिव रूल्स कौन से हैं? चैप्टर 9 ऑफ सीआरपीसी विच प्रोवाइड्स यू सेक्शन 125. इट गिव्स यू राइट ऑफ मेंटेनेंस. नेक्स्ट चैप्टर 29 विच गिव्स यू राइट टू अपील. सेक्शन 97 हेबियस कॉर्पस. मेंटेनेंस का राइट, मेंटेनेंस आई बिलीव आप सब लोग अवेयर होंगे इस टर्म से. दोज हु एवर द पर्सन हु इज डिपेंडेंट एंड इज नॉट एबल टू अर्न अ सफिशियंट मीन्स ऑफ लिविंग, तो वो क्या करेगा? अपने हस्बैंड से, अपने फादर से या अपने चाइल्ड से मेंटेनेंस क्लेम कर सकता है बाय अप्रोचिंग द कोर्ट. राइट टू अपील, अपील आप लोग जानते हैं. इफ यू आर नॉट सैटिस्फाइड विद द जजमेंट ऑफ लोअर कोर्ट देन यू कैन गो टू दी हायर कोर्ट एंड अपील. देन हेबियस कॉर्पस आर्टिकल, यहाँ पे आप साथ में लिख भी सकते हो, रेड विद आर्टिकल 32 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. आर्टिकल 32 के अंदर भी जहां पर आपको आर्टिकल 226 का भी रेफरेंस दिया जाता है, वहां पर कुछ रिट्स की बात की जाती है एंड वन ऑफ दोज इज हेबियस कॉर्पस. हेबियस कॉर्पस का बेसिक मतलब क्या होता है? यू मे हैव द बॉडी दैट सपोज इफ इफ अ पर्सन कन्फाइन यू इनलीगल. फॉर एग्जाम्पल, सपोज अ पुलिस ऑफिसर अरेस्ट मिस्टर ए, बट आफ्टर सम टाइम द कोर्ट ऑर्डर्स हिज रिलीज. कोर्ट ने उनके रिलीज ऑर्डर पास किए डिस्पाइट हैविंग द रिलीज ऑर्डर इन हिज हैंड. द पुलिस ऑफिसर रिफ्यूजेज टू रिलीज मिस्टर ए. कोर्ट से ऑर्डर आने के बाद भी पुलिस ने उनको रिलीज करने से मना कर दिया, तो अब क्या हो रहा है? वो उनको रॉन्गफुली कंफाइन करके बैठे हैं.
तो उनके अगेंस्ट हम हेबियस कॉर्पस की एप्लीकेशन लगा सकते हैं। हमारे पास हेबियस कॉर्पस का रेमेडी कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ में भी है, और उसके साथ साथ हमारे पास हेबियस कॉर्पस का रेमेडी सीआरपीसी में भी हमें दिया गया है। तो ये हमें तीन राइट्स बताए हैं अलग अलग तरीके के, विच मेक्स, और यू कैन से विच डज नॉट मेक CRPC completely procedural, rather it is now known as adjective law. यहाँ तक क्लियर है आपको? Yes, ma'am. Okay. Now see. फिर से वापस एक बार टाइटल की तरफ चलते हैं. It says the code of क्रिमिनल प्रोसीजर 1973. हमने प्रोसीजर टर्म को डिस्कस कर लिया, प्रोसीजर के बारे में हम इस कंक्लूजन पर पहुंचे दैट इट इज नॉट कंप्लीटली प्रोसीजरल, रादर इट इज एन एडजेक्टिव लॉ. अब आता है क्रिमिनल. क्रिमिनल के बारे में मैंने आपको बताया हु इज अ क्रिमिनल, हु हैज allegedly committed some offense, जिसके ऊपर allegation है कि उसने कोई crime किया है, उसको हम criminal कहते हैं. तो ये जो procedure है CRPC में, ये उन criminals के trial के लिए बनाया गया, right? Punishment क्या होगी, offense कैसे establish होता है, एक act offense कब बनता है, क्या essential ingredients है, वो सब हमारे पास substantive laws में already हमें दिया गया. लेकिन एक बार वो offense हो गया और किसी को आपने criminal कहा, तो वो criminal अपना innocence कैसे prove करे, या prosecution उसका guilt कैसे prove करे, इस चीज के लिए procedure क्या रहेगा, वो आपको CRPC में बताया गया. Then comes the term code. Now see, there are two terms. आपने law में देखा है दो terms use किए जाते हैं, एक होता है act, एक होता है code. Can anybody tell me what is the difference between act and code? Anyone? Okay. See. एक्ट और कोड में सबसे पहले सिमिलैरिटी की बात करते हैं. दोनों ही एक लेजिस्लेशन को रिफ्लेक्ट करते हैं. अगर किसी लॉ के आगे एक्ट लिखा है, फॉर एग्जांपल स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट, ठीक है, तो ये सारे एक्ट हैं, ये लॉ बने हुए. लेकिन सीपीसी, सीआरपीसी, यहाँ पर कोड्स है, ठीक है. अब ये कोड भी एक लॉ की बात करें तो सिमिलैरिटी क्या है कि एक्ट हो या कोड हो, दोनों बात करते लॉ की ही है, लेकिन फिर डिफरेंस क्या है? तो डिफरेंस ये है कि जहां भी किसी लॉ के आगे टर्म यूज किया गया हो वह कोड. कोड का मतलब है दैट सच लेजिस्लेशन इज एग्जॉस्टिव कंपाइलेशन ऑफ दैट लेजिस्लेशन. यानी कि जैसे अब हम सीआरपीसी पढ़ रहे हैं, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, तो क्राइम्स या क्रिमिनल्स को ट्राई करने के जितने भी प्रोसीजर हैं, अब तक अगर वो अलग अलग लॉज में भी आपके पास मेंशन थे, तो पार्लियामेंट ने क्या किया कि उन सबको एक जगह पे कंसोलिडेट कर लिया, इकट्ठा कर लिया और एक जगह कंपाइल कर दिया. आपने नहीं देखा होगा कि सीआरपीसी के अलावा भी कोई अलग से लॉज बनाए गए जहां पर क्रिमिनल्स के लिए कोई प्रोसीजर दिया गया, या फिर सीपीसी में आपको सिविल सूट से रिगार्डिंग प्रोसीजर दिए गए, तो वो आपने सेम प्रोसीजर्स या उससे मिलते जुलते सिविल लॉज के रिगार्डिंग प्रोसीजर किसी और लॉज में नहीं देखी. तो जहां पर कोड वर्ड यूज हो रहा है, इसका मतलब क्या है कि वो एक एग्जॉस्टिव कंपाइलेशन. एग्जॉस्टिव कंपाइलेशन का मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है कि आप उसे अमेंड नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते, इट इज ऑलवेज परमिसिबल, राइट.
लेकिन जब अमेंडमेंट होगी तो उसी लॉ में होगी, आप अलग से कोई लॉ नहीं बनाओगे। वेयर एज जब हम एक्ट की बात करते हैं तो वो इंक्लूसिव इन नेचर होता है। इंक्लूसिव इन नेचर का क्या मतलब है कि आप एक ही सब्जेक्ट मैटर से रिलेटिंग अलग अलग लॉज देखोगे। बेस्ट एग्जाम्पल क्या है, सबसे पहले हमने पढ़ा अपने LLB में इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। हमने देखा भाई दो पार्टीज हैं, आपस में कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, अग्रीमेंट कर लिया। सेक्शन 2H क्या कहता है, एवरी अग्रीमेंट दैट इज एनफोर्सेबल बाय लॉ इज अ कॉन्ट्रैक्ट। अब एनफोर्सेबल है तो कॉन्ट्रैक्ट है, खाली ICA लगेगा। फिर हमने वहां पर ये भी पढ़ लिया कि अगर कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच हो गया तो डैमेजेस ले लो। पर हमने एक क्वेश्चन तो खुद से पूछा ही नहीं कि अगर हमें डैमेजेस नहीं चाहिए तो, अगर हम कोर्ट से कहें कि सर हमें डैमेजेस मत दिलाओ, हमें बस वो कॉन्ट्रैक्ट के अंदर जो ऑब्लिगेशन थी वो परफॉर्म करा दो। सपोज मिस्टर एक्स मुझे कहते हैं कि मैं आपका घर बना के दूंगा मैडम, लेकिन आप मुझे बदले में 50 लाख रुपीज देंगे। मैंने कहा ओके, मैंने उनको पार्ट पेमेंट कर दी, उन्होंने काम नहीं शुरू किया। कोर्ट कहती है कि मैडम आप अपना पैसा वापस ले लीजिए अलोंग विद द कॉम्पेंसेशन। बट आई से नो सर, आई डोंट वांट डैमेजेस, आई वांट स्पेसिफिक परफॉर्मेंस। मुझे मेरा घर बना के दीजिए, इनसे बोलिए कि ये अपना प्रॉमिस फुलफिल करे। तो उसी कॉन्ट्रैक्ट के रिगार्डिंग हम एक अलग से लॉ ले आए जिसको हम कहते हैं स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट, जहां पर आपको S for specific, S for 7, जहां पर आपको कुछ 7 तरीके के रिलीफ दिए गए। अगर जितने भी लोग SRA पढ़ के आ चुके हैं उन्हें पता होगा कि वहां पे 7 specific relief है, नहीं है तो आप जाके काउंट कर लेना। ये ट्रिक था, S for 7, S for specific, ठीक है। फिर इसी के साथ साथ सोगा, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट, यहाँ पर आप मूवेबल प्रॉपर्टी का खरीद बेच कर रहे हैं, ठीक है। तो वहां पर भी कहीं ना कहीं एक इम्प्लाइड कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म हो रहा है पार्टीज के बीच में। तो आप देखो सब्जेक्ट मैटर क्या है, कॉन्ट्रैक्ट, लेकिन लॉज कितने सारे, राइट। तो ये लॉज, ये एक्ट क्या है, ये इंक्लूसिव इन नेचर है। यहाँ पर एक ही मैटर को लेके अलग अलग लॉज आप बना सकते हैं। दीपक, यस दीपक, डू यू हैव एनी क्वेश्चन? नहीं मैम। ओके, सो दैट इज द डिफरेंस बिटवीन दीज टू। अब हमने टाइटल पर काफी डिस्कशन कर लिया, अब देखते हैं कि CRPC के अंदर क्या क्या चीजें हैं और हमें उसको उससे कैसे मैम मेरी डील। एक छोटी सी क्वेरी थी यस मैम। जैसे हम किसी की ना वो देते हैं, बेल देते हैं, बेल हो जाती है, उसमें जैसे जिसकी बेल हमने करवाई है श्योरिटी पे, जो बेल बॉन्ड जो लगा होता है उस पे ना, जैसा वो लगा देते हैं बॉन्ड लगा देते हैं भी, तेरे को ना फाइन लगा दिया है, जो जिसकी तूने श्योरिटी दी थी ना वो मेरे पास मतलब आया नहीं है, प्रेजेंस नहीं हुआ था, तो उसमें क्या कर सकते हैं मैम, है कोई उसके लिए राइट? आपका क्वेश्चन है कि बेल हो गई, बेल के बाद कोर्ट ने बॉन्ड श्योरिटी ऑर्डर की है कि आपको इतने अमाउंट का श्योरिटी पेश करना है। हाँ मैम, वो सिक्योरिटी दे दिया है एक्चुअली उन्होंने। एक्यूज ने दे दिया श्योरिटी, हाँ दे दिया मैम, तो फिर अच्छा तो फ्री हो गया सर वो। हाँ, फ्री तो हो गया, मैं ये पूछ रहा हूँ, जैसे सिक्योरिटी उन्होंने पे दे करने के दिया, बाद तो वो फ्री हो गया सर। फरी तो हो गया, जैसे ना जो अक्यूज था ना वो 2-3 बार तो गया, जैसे जो भी डेट मिली हुई थी उनको, तो एक बार वो मिस कर देता है तो उसके पास समन वगैरह इशू जाते हैं तो वो पेश नहीं होता वहां पे, तो फिर उस पे नहीं, कोर्ट फाइन लग जाता है क्या श्योरिटी पे। करेगा कि पहले आपके अगेंस्ट अगर एक्यूज्ड अपीयर नहीं होता बेल मिल जाने के बाद, कि एक दो हियरिंग पे आया उसके बाद नहीं आया, तो कोर्ट क्या करेगी कि पहले बेलेबल वारंट्स इशू करेगी। बेलेबल पे भी नहीं आया भाई, बेल मिल तो गई, NBW जारी करेगी फिर नॉन बेलेबल हो गए। नॉन जी। बेलेबल के केस में आपके पास दो राइट्स होते हैं। पहला कि या तो आप अरेस्ट होने से पहले ही कैंसिलेशन का एप्लीकेशन लगाएंगे, कि कोर्ट से रिक्वेस्ट करेंगे कि सर कोई जेन्युइन रीजन था जिसकी वजह से एक्यूज अपियर नहीं हो पा रहा था, प्लीज आप कैंसिल कर दो। लेकिन अगर आपने वो नॉन बेलेबल वारंट्स कैंसिल नहीं कराए तो पुलिस के पास राइट आ जाता है कि वो विद इमीडिएट इफेक्ट आपको अरेस्ट करा सकती है,
और अगर एक बार आप अरेस्ट हो गए तो वापस से आपको बेल प्रोसीडिंग्स स्टार्ट करनी पड़ेगी। फिर आप फिर से बेल एप्लीकेशन फाइल करोगे, आपकी हियरिंग होगी, कोर्ट दोबारा डिसाइड करेंगी कि बेल मिलेगी या नहीं मिलेगी। सो दैट इज द प्रोसेस। इज इट क्लियर? ओके मैम। ओके, नाउ लेट्स प्रोसीड विद द सब्जेक्ट। सी सीआरपीसी हम जो भी पढ़ते हैं 1973 का कोड पढ़ते हैं। सवाल आते हैं कि क्या 1973 से पहले इंडिया के अंदर क्राइम्स को लेके कोई ट्रायल प्रोसीजर्स थे ही नहीं? अगर नहीं थे तो क्या हम कैसे डिसाइड करते थे कि किसी पर्सन ने क्राइम किया है या नहीं? तो ऐसा नहीं है कि 1973 से पहले हमारे पास कोई कोड नहीं था। सबसे पहला कोड आया था हमारे पास 1882। यस, 1882 किसका आउटपुट है? प्लीज म्यूट योरसेल्फ, थैंक यू। 1882 में सबसे पहली बार इंडिया के अंदर सीआरपीसी आया, जो हमारी फर्स्ट लॉ कमीशन 1833 में जो बनाई गई थी, उन्होंने अपनी रिकमेंडेशंस दी और उनके रिकमेंडेशंस के बेसिस पर हमने 1882 में अपना एक सीआरपीसी बनाया। देखो 1882 से पहले क्या होता था, पर्सनल लॉज की तरह हम रिलीजन को देखते हुए लोगों का गिल्ट डिसाइड करते थे। ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है, किसी बुक में नहीं होता ये, पर अगर आप हिस्ट्री पढ़ते हो तो वहां से पता चल जाता है। जैसे आपने देखा होगा मिडिवल इंडिया में या ब्रिटिश रूल के टाइम पर भी क्या होता था कि जो किंग होते थे वो आपको आपके रिलीजन के अकॉर्डिंग पनिश करते थे। सपोज अगर कोई मुस्लिम किंग है जिसको किसी हिंदू पर्सन से एनमिटी है, उसको पता है कि वो बीफ नहीं खाएगा, यानी कि गाय का मांस जिसको आप कहते हो, लेकिन वो उसको पनिश करना चाहता है फॉर एनी क्राइम दैट ही हैज कमिटेड, तो वो क्या करेगा, उस पर्सनल लॉ के अकॉर्डिंग उसको पनिश करेगा कि देखो तुम्हारे पर्सनल लॉ में बीफ एडमिनिस्टर करना प्रोहिबिटेड है, तो अब तुम यही करो। जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल, इसको सीरियसली मत लेना, पर पर्सनल लॉस की तरह ही रिलीजन को फैक्टर बनाते हुए पनिशमेंट्स डिसाइड की जाती थी। तो ये जो 1882 में हमने सबसे पहली बार सीआरपीसी देखा, ये एक अटेम्प्ट था कि हम क्रिमिनल लॉस को सेक्युलर बना दे। क्या बना दे? सेक्युलर बना दे। सेक्युलर मतलब विच हैज नो रिलीजन। सेक्युलरिज्म का मतलब ही होता है जिसका कोई रिलीजन नहीं होता, लेकिन वो सब धर्मों की रिस्पेक्ट करेगा, सभी लोगों के ऊपर इक्वली एप्लीकेबल है। अगर कोई ऑफेंडर मुस्लिम है, हिंदू है, क्रिश्चियन है, वॉट एवर रिलीजन ही बिलोंग्स टू, इट इज कम्प्लीटली इररिलेवेंट इन कोर्ट ऑफ लॉ। इफ ही हैज कमिटेड द ऑफेंस एंड हिज गिल्ट हैज बीन प्रूव्ड, देन ही शैल बी पनिश्ड अकॉर्डिंग टू द लॉ। वहां नहीं पूछा जाएगा कि आप किस रिलीजन से हो, लेकिन 1882 से पहले रिलीजन एक डिसाइडिंग फैक्टर होता था। तो 1882 में सीआरपीसी लाने का रीजन ही ये था कि आप क्रिमिनल लॉस को सेक्युलर करना चाहते थे। अब क्या हुआ, 1882 के कोड में बहुत सारी डेफिशिएंसीज बोले तो कि बहुत सारी कमियां थी, प्रोसीजर्स बहुत स्लो डाउन थे, वहां पर एडवर्सेरियल सिस्टम ऑफ जस्टिस तो था ही नहीं। एडवर्सेरियल सिस्टम ऑफ जस्टिस क्या होता है, इसको अभी हम आगे पढ़ेंगे, ये टर्म नोट करते चले। 1882 के बाद अमेंडमेंट आई और वो अमेंडमेंट बन गया सीआरपीसी 1898। अब देखो 1898 का जो कोड आया, इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या थी कि यहाँ पर समरी ट्रायल का प्रोसीजर ही नहीं था।
प्ली बार्गेनिंग नहीं थी, या प्ली बार्गेनिंग जिसको आप कहोगे कि नहीं मैम पहले से भी थी, वो थी लेकिन उसको प्ली बार्गेनिंग नहीं बोलते थे, उसको क्या बोलते थे, कन्फेशन। सीधा सजा देते, वहां पर सजा कम नहीं होती थी अगर कोई अपना खुद से गिल्ट एक्सेप्ट कर भी रहा था तो। ठीक है, फिर एक और डेफिशिएंसी कि अगर कोई इंटरलॉक्यूटरी ऑर्डर कोर्ट ने पास किया है तो आप उससे अपील या फिर रिविजन में नहीं जा सकते। तो बहुत सारे चीजें ऐसी थी जिन्होंने हमारे प्रोसीजर को या कोर्ट प्रोसेस को बहुत स्लो डाउन कर दिया। आप खुद सोचिए कि अगर आपके पास समरी ट्रायल का राइट नहीं है, यानी कि आपने ऑफेंस कैसा भी किया हो, वेदर इट इज अ समन्स केस वॉरंट्स केस, आपका प्रोसीजर एक ही होगा, लॉन्ग एंड लथार्जिक। इसके बाद एक केस आया था के एम नानावती वर्सेस स्टेट ऑफ महाराष्ट्र, बहुत लोगों को याद होगा ये केस। ये केस के ऊपर एक मूवी भी बनी जिसको हम रुस्तम के नाम से जानते हैं, जहां पर एक पारसी नेवी ऑफिसर ने अपने ही फ्रेंड का मर्डर कर दिया था ऑन द प्रिटेक्स्ट ऑफ हिम हैविंग एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर विद हिज वाइफ, कि उसका बेस्ट फ्रेंड उसकी वाइफ के साथ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में था। तो ये बात जानने पर उस नेवल ऑफिसर के एम नानावती ने अपने बेस्ट फ्रेंड का मर्डर कर दिया था, ऐसा मूवी में दिखाया गया। अब जितने लोगों ने वो मूवी देखी, वहां पर एक सिस्टम फॉलो किया गया। अब यहाँ पर हम एडवर्सेरियल को समझेंगे, पर उससे पहले एक स्टोरी सुनो। आपने देखा पहले क्या होता था, जूरी सिस्टम था इंडिया के अंदर जो हमने ब्रिटिश रूल से कॉपी किया था। जूरी सिस्टम में क्या है कि जजेस तो बैठे ही हैं, जज है सामने और उनके सामने दोनों पार्टीज खड़ी है, अक्यूज्ड एंड स्टेट, लेकिन साथ में यहाँ पर कुछ जूरी मेंबर्स भी बैठे होते थे। ठीक है, वो जूरी मेंबर्स का काम क्या है, वो इन्वेस्टिगेट करते हैं मैटर। और उस टाइम पर जूरी सिस्टम में क्या रूल था कि जजेस भी इन्वेस्टिगेशन प्रोसीडिंग्स में पार्टिसिपेट करेंगे, जिसकी वजह से हमारे इंडिया के अंदर जस्टिस सिस्टम लैक करता है। कैसे, देखो अगर जजेस को आप इन्वेस्टिगेट करने भेज दो केस में, तो क्या वो बायस्ड हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। हम पुलिस को क्यों कहते हैं कि वो करप्ट है या वो बायस्ड है, क्यों? क्योंकि वो इन्वेस्टिगेशन करती है और उसी टाइम पर वो केस के फैक्ट्स को मैनिपुलेट कर देती है, किसी से ब्राइब ले लिया। ठीक है, विदाउट प्रिजुडिस टू एनीवनस सेंटिमेंट हियर आई एम सेइंग दिस, एक ये नॉमनक्लेचर बन चुका है हमारे दिमाग में कि पुलिस करप्ट है, बायस्ड है। कई बार देखा भी गया है कि पुलिस ने केस प्रोसीडिंग्स को मैनिपुलेट करने की कोशिश की है फॉर पर्सनल इंटरेस्ट। तो जब वहां पर जजेस को भी आप इन्वेस्टिगेशन प्रोसीडिंग्स में डाल रहे थे, तो उसकी वजह से क्या होता था कि एक प्रॉपर जस्टिस एडमिनिस्टर नहीं हो पा रहा था, जिसकी वजह से पार्लियामेंट में एक रिकमेंडेशन गया कि भाई आपको अब अमेंडमेंट्स लाने की जरूरत है, जिसकी वजह से लगभग 50 साल लग गए। 1898 के बाद 1950 का ये केस है। 1898 से हम जूरी सिस्टम फॉलो करते आ रहे हैं, या आप कहो 1882 से ही चलता आ रहा था, लेकिन 1950 में हमारे को एक वेकिंग अलार्म मिला और हमें लगा कि जूरी सिस्टम गलत है, जजेस भी बायस्ड हो रहे हैं, जिसकी वजह से हम फाइनली 1973 का कोड लेकर आते हैं। 1973 के अंदर जूरी सिस्टम को अबॉलिश किया गया। अब हमारे पास एडवर्सेरियल सिस्टम ऑफ जस्टिस आते हैं, ये आपको पता होनी चाहिए। ये जुडिशरी के इंटरव्यू में टर्म पूछ ली जाती है और ये लॉ में नहीं मेंशन, तो काफी स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं। एडवर्सेरियल सिस्टम के कुछ चार फीचर्स हैं। क्या चार फीचर्स हैं? पहला, न्यूट्रल एम्पायर। इसका मतलब क्या है?
अनबायस्ड जजेस। टू लिटिगेटिंग पार्टीज। थर्ड, अ कंटेस्ट बिटवीन देम। कंटेस्ट मीन्स द डिस्प्यूट। एंड फोर्थ, द मोस्ट इंपॉर्टेंट विच ड्रॉज द डिफरेंस इज दैट द बर्डन ऑफ प्रूफ इज अपॉन द पार्टीज। Only parties only to bring facts and evidences before the court. पहले क्या होता था जूरी सिस्टम में कि जजेस जूरी के साथ मिलकर इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, एविडेंस भी लेकर आ रहे हैं और जजमेंट भी दे रहे हैं। लेकिन अब आप कोर्ट में क्या देखते हो कि पार्टीज पुलिस के साथ मिलकर एविडेंसेस में डील करती है। ठीक है, पुलिस आपको इंटेरोगेट करेगी, आपके पास आएगी, एविडेंस ढूंढेगी, आप पुलिस के साथ कोऑपरेट करोगे। वहां पर जजेस का कोई रोल नहीं है। जजेस अपने डाइस पे बैठे हैं, उनके सामने एविडेंस आ जाएगा तो वो डिसीजन अकॉर्डिंगली दे देंगे। अगर कोई भी एविडेंस नहीं मिला जिससे गिल्ट प्रूव हो तो केस क्लोज हो जाएगा। ठीक है, तो अब हम इंडिया के अंदर एडवर्सेरियल सिस्टम फॉलो करते हैं, जिसका सबसे यूनिक फीचर यही है कि बर्डन ऑफ प्रूफ हमने सारा का सारा पार्टीज पर डाल दिया कि भाई व्हाट एवर यू वांट टू से जस्ट प्रूव इट। एंड हाउ विल यू प्रूव इट? बाय इंट्रोड्यूसिंग दी एविडेंसेस। यहाँ पर जजेस का कोई रोल नहीं, जो करना है आपने ही करना। नाउ अनदर ऑब्जेक्ट ऑफ 1973 कोड, जो 1973 का हमारा कोड आया है आफ्टर मेकिंग सो मेनी अमेंडमेंट्स, यहाँ पर हम थ्री मैजिकल वर्ड्स ट्रिक फॉलो करते हैं। अब वो तीन मैजिकल वर्ड्स क्या है जो 1973 के कोड के ऑब्जेक्ट्स को इंडिकेट करती है? चीपर रेमेडी, स्पीडी रेमेडी एंड फेयर रेमेडी। ये ऑब्जेक्ट है हमारे 1973 के कोड का। चीपर रेमेडी क्या है? दोज हु कैन अफोर्ड द जस्टिस कैन इजिली हायर गुड लॉयर्स। दोज हु कैन नॉट हायर गुड लॉयर्स कैन अप्रोच द कोर्ट फॉर सीकिंग द सर्विसेज ऑफ लीगल एड। आर्टिकल 39A लीगल एड की बात करता है, जहां पर जो लोग कोर्ट फीस या अपने एडवोकेट की फीस अफोर्ड नहीं कर सकते वो एप्लीकेशन लगाते हैं और उनको एक LAC मिल जाता है। LAC क्या है? लीगल एड काउंसिल। इंडिया के हर स्टेट में, हर डिस्ट्रिक्ट में एक लीगल सर्विस अथॉरिटी है। हर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में भी मिलेगी, हाई कोर्ट में भी मिलेगी और सुप्रीम कोर्ट में भी मिलेगी। वहां पर हाई कोर्ट ही कुछ लॉयर्स को अपॉइंट करता है हु आर नोन एज LACs, लीगल एड काउंसिल्स, और वो उन पार्टीज के बिहाफ पर केस कंटेस्ट करेंगी। लॉयर्स की फीस कोर्ट देता है, उसके लिए पार्टीज को टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। स्पीडी रेमेडी कैसे है? हम समरी ट्रायल का कॉन्सेप्ट ले आए। इसके लिए जो हम एप्लीकेशन फाइल करते हैं वो किसके यहाँ फाइल करते हैं? मतलब ये जो आप लीगल एड काउंसिल के लिए बता रहे हैं, उसके लिए जिस भी मैटर जी, आई थिंक समबडी इज आल्सो सेइंग समथिंग, किसी को कुछ कह रहा है। शासन, इसमें शासन जज को हम सेक्रेटरी लीगल एड डिपार्टमेंट को दे सकते हैं। देखो, जरूरी नहीं है कि सिर्फ सेशन जज को जाएगी। अगर आपका मैटर MM ट्रायल है, जिसको आप जुडिशियल मैजिस्ट्रेट कहते हो या फिर मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट कहते हैं मेट्रोपॉलिटन सिटीज में, अगर आपका मैटर उनकी कोर्ट में ट्राइबल है, तो आप वहां पर भी पार्टीज खुद से खड़े होके कह देती है कि सर हमारे पास कोई वकील नहीं है, हम कोर्ट की फीस भी अफोर्ड नहीं कर सकते। फिर वो उनको डायरेक्ट कर देते हैं कि हमारे कोर्ट के अंदर लीगल सर्विसेज कमिटी का एक ऑफिस है, वहां पे जाइए, हम डायरेक्ट कर रहे हैं, आपको LAC मिल जाएगा। जरूरी नहीं है कि सेशन कोर्ट के हैं ही एप्लीकेशन लगेगी, और एप्लीकेशन भी एक अलग से प्रोसीडिंग्स नहीं होती, आप ओरली भी मेंशन कर सकते हो।
कोर्ट कभी कभी खुद से भी पूछ लेती है कि आप अकेले क्यों आए हो, आपके वकील साहब कहाँ है। क्लियर ठीक है है? मैम। जी हाँ, या मैम, थैंक यू। फेयर रेमेडी में हम दोनों पार्टीज को चांस देते हैं टू ब्रिंग देयर एविडेंसेस। जब आप वारंट ट्रायल, सेशन ट्रायल, समन्स केसेस, समरी ट्रायल्स पढ़ोगे तो वहां पे आप देखोगे कि केस को ओपन करने की अपॉर्चुनिटी हमने हमेशा प्रोसिक्यूशन को दी है। प्रोसिक्यूशन कौन है? विक्टिम, स्टेट। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि एंड भी वही कर रहे हैं। एंड अगर वो करते भी हैं तो बीच में हम डिफेंस को भी बोलने का उतना ही मौका देंगे जितना हमने प्रोसिक्यूशन को दिया है। तो यहाँ पर प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस को फॉलो करते हुए फेयर रेमेडी भी आपको दी जाती है। यहाँ तक क्लियर हुआ? यस मैम। ओके, अब बात करते हैं बेयर एक्ट और उसके चैप्टर्स की। तीन, अगर आप सीआरपीसी के बेयर एक्ट को रिव्यू करो तो वहां पर एक खासियत है जो आपको देखने को मिलेगी। आप दो तरीके से या दो कैटेगरीज में उस बेयर एक्ट को डिवाइड कर सकते हैं। पहला, क्राइम प्रिवेंशन, एंड अनदर इज क्राइम रिड्रेसल। देखो दोनों में फर्क है। क्राइम प्रिवेंशन का क्या मतलब है कि अभी क्राइम हुआ नहीं है, अप्रिहेंशन है, डाउट है, हो सकता है, तो क्राइम होने से पहले भी रोका जा सकता है, ये भी सीआरपीसी कहता है। पर अगर आप क्राइम को नहीं रोक पाए और क्राइम हो गया तो उसको रिड्रेस कैसे करोगे? रिड्रेस करने का मतलब जस्टिस कैसे दिलाओगे, ग्रीवियंसेस को कैसे सुना जाए। तो दोनों सिचुएशंस के लिए सीआरपीसी में अपने अपने अलग अलग प्रोविजन। इफ यू सी चैप्टर 8, 10, 11, दे डील्स विद क्राइम प्रिवेंशन प्रोविजन। वहां पर सारे आपको एग्जीक्यूटिव प्रोविजन मिलेंगे, जैसे कि सपोज किसी एरिया में राइट्स होने का आपके पास कंप्लेंट आया तो एरिया के एग्जीक्यूटिव मैजिस्ट्रेट या डीएम से आपके पास क्या पावर है कि जिनके ऊपर उन्हें डाउट है वो अपने पास उन लोगों को बुला सकते हैं और उनसे सिक्योरिटी ले ली जाती है कि भाई 3 महीने तक अगर तुमने कोई गड़बड़ कर दी तो तुम्हारी ये सिक्योरिटी मैं फोरफिट कर लूंगा और मैं तुम्हें अरेस्ट करवा दूंगा। ठीक है, तो ये क्या कर रहे हो आप? क्राइम होने से पहले ही प्रिवेंट कर ले रहे हो, उसको रोकने की कोशिश कर रहे हो। जितना भी क्राइम प्रिवेंशन प्रोविजन है यहाँ पर कुछ भी रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, जस्ट अप्लाई योर कॉमन सेंस। क्राइम प्रिवेंशन है तो डिसीजन एग्जीक्यूटिव मैजिस्ट्रेट्स लेंगे। ठीक है, जो आपके SDM, DM एंड एग्जीक्यूटिव मैजिस्ट्रेट होते हैं। लेकिन अगर क्राइम हो गया, क्राइम रिड्रेसल की बात है, तब डिसीजंस लेने की पावर किसके पास है? जुडिशियल मैजिस्ट्रेट। जब तक अक्यूज्ड अरेस्ट नहीं होता, पावर पुलिस की। जैसे ही वो अरेस्ट होके कोर्ट में आ गया फिर अक्यूज्ड के ऊपर सारे डिसीजंस कोर्ट के ही लागू किए जाएंगे। ठीक है, तो सीआरपीसी को हम इस दो कैटेगरीज में डिवाइड करके पढ़ेंगे। इफ यू गाइस आर हैविंग बेयर एक्ट उसको देखिए एक बार। चैप्टर 8 किस बारे में बात कर रहा है? सिक्योरिटी फॉर कीपिंग द पीस एंड गुड बिहेवियर। सोसाइटी में आप गुड बिहेवियर एंड पीस मेंटेन कर सके क्योंकि आप एक मिस्चीवियस एलिमेंट हो, पहले भी आप गड़बड़ कर चुके हैं, पीस डिस्टर्ब कर चुके हैं, तो पहले ही अप्रिहेंशन के बेसिस पर आपसे सिक्योरिटी ले ली जाएगी ताकि आप क्राइम कर ही ना पाओ। फिर एक बार अभी चैप्टर 9 को छोड़ते हैं, मेरे हिसाब से हमें इसमें चैप्टर 9 को भी इंक्लूड करना चाहिए। अभी आई विल टेल यू द रीजन लेटर, पर पहले चैप्टर 10 को देखो। चैप्टर 10 क्या है? मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर एंड ट्रैंक्विलिटी। जहां पर भी पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करने की बात आएगी तो इसका मतलब यह है कि हम पुलिस को इन्वॉल्व कर रहे हैं। पब्लिक ऑर्डर मेंटेन करना जुडिशियल मैजिस्ट्रेट्स का काम नहीं है, राइट? पब्लिक ऑर्डर आप पब्लिक के बीच में घूमकर ही मेंटेन कर सकते हो और जजेस अपने डाइस से भी उठकर बाहर नहीं जाते। तो ये जितने भी चैप्टर 8 और 10 में बात की जा रही है ये पुलिस का रोल है। यहाँ पर क्या हो रहा है?
जैसे आप पिछले 1-2 साल से हम एक बहुत कॉमन टर्म सुनते आ रहे हैं न्यूज में, कर्फ्यू. कुछ लोग उसको नाइट कर्फ्यू, जनता कर्फ्यू और पता नहीं क्या क्या टर्म हम मीडिया चैनल्स में देखते हैं. जो आपका सेक्शन 154 है, कुछ हिंदी न्यूज चैनल्स में उसको ऐसे दिखाते हैं धारा 144 लागू की गई. वहां पर क्या होता है कि जितने भी आपके सिटीजन हैं या रेजिडेंट्स हैं उस सोसाइटी या उस एरिया के, उनकी मूवमेंट को फॉर द टाइमिंग आप रिस्ट्रिक्ट कर देते हो ताकि पब्लिक ऑर्डर मेंटेन रहे, कोई प्रॉब्लम ना क्रिएट हो जाए. ठीक है, जैसे सोसाइटी में या किसी एरिया में राइड्स हो रहे तो उन दिनों आप क्या करोगे कि आपने सेक्शन 144 इम्पोज कर दिया. जब आप पब्लिक सड़क सड़क पे आई नहीं पाएगी तो वो राइड्स जैसी सिचुएशन क्रिएट ही कैसे करेगी. तो वो भी एक क्राइम प्रिवेंशन का तरीका है. चैप्टर 11, जितने लोग प्रैक्टिस करते हैं उन्होंने एक बहुत कॉमन टर्म सुना होगा, 107-151, जिसको बोल दो 107-51 का मुकदमा. जो प्रैक्टिसिंग लॉयर्स हैं उन्होंने सुना होगा 107-16 का होता है मैम वो। 107-151 होता है वो. अगर आपके ऊपर कॉग्निजिबल केस का अप्रिहेंशन है कि आप कॉग्निजिबल ऑफेंस कमिट कर सकते हो. मतलब शांति भंग वाला ही तो कह रहे हैं आप। देखो हाँ, एक है ना कि आप शांति भी भंग करोगे, वो 107 है कि आपने सिक्योरिटी ले ली ताकि आप पीस मेंटेन कर सको. और 151 में आपको अरेस्ट कर लिया जाता है इस अप्रिहेंशन में कि आप कॉग्निजेबल ऑफेंस कमिट कर सकते हो. सपोज मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ. सपोज कोई एक मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट है, ठीक है, हस्बैंड वाइफ का झगड़ा हो गया. वाइफ अपने घर से निकल के सीधा पुलिस स्टेशन पहुंची और वो कहती है कि सर मेरा हस्बैंड मुझे धमकी देता है कि मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, ठीक है, और मैं आपके पास आ गई हूँ. वो मुझे, मेरे इन-लॉज हमेशा टॉर्चर करते हैं और ये सब स्टोरीज बना के उसने पुलिस को कन्विंस कर लिया दैट समथिंग इज गोइंग रॉन्ग इन दैट हाउस. पुलिस क्या कर रही है, पुलिस के पास कोई एविडेंस तो नहीं है कि हस्बैंड ने वाइफ को मारा, अभी तक मारा भी नहीं है. तो अप्रिहेंशन है किसका, कॉग्निजिबल ऑफेंस. कॉग्निजिबल ऑफेंस क्या है, जो सीरियस नेचर के होते हैं जिनकी पनिशमेंट 3 साल से ज्यादा है, कि भाई वो जान से मारने की धमकी दे रहे. तो वो क्या करेंगे, 107-151 में अरेस्ट कर देंगे कि भाई तुम नेक्स्ट डे आके अपनी, ये बेलेबल ऑफेंस है, अगर आप सिर्फ अप्रिहेंशन पर अरेस्ट कर लेते हो तो नेक्स्ट डे भी आप बेल ले सकते हो. पुलिस स्टेशन से ही आपको बेल मिल जाती है. एरिया के ACP SHO के सामने आपको अपियर करेंगे, आपका लॉयर आके बेल सीक कर सकता है. तो ये अप्रिहेंशन ऑफ कॉग्निजिबल केसेस का सिचुएशन मैंने आपको बताया. 107 और 116 अगर आप कोट कर रहे हो तो उसका मतलब ये है, 107 क्या है कि सिक्योरिटी ली है फॉर कीपिंग पीस. 116 एज फार एज आई नो वहां पर क्या होता है कि आप वेरिफिकेशन के लिए रखते हो, इंफॉर्मेशन की ट्रूथफुलनेस को इंक्वायर किया जाता है. तो ये उन केसेस में अरेस्ट होते हैं. लेकिन मैंने आपको 107-151 का एग्जाम्पल दिया था. और ये सारी कैटेगरीज क्राइम प्रिवेंशन में फॉल करती है कि जहां पर सिर्फ डाउट है, सस्पिशन है, तभी आपने एक बंदे को अरेस्ट कर लिया ताकि वो कोई क्राइम कर ही ना पाए. अब देखो मैंने आपको बोला कि चैप्टर 8, 10, 11 तो मेनली हमने इंक्लूड किया ही किया है, लेकिन मेरे हिसाब से चैप्टर 9 को भी इंक्लूड करना चाहिए. चैप्टर 9 किस बारे में बात करता है, मेंटेनेंस प्रोसीडिंग्स. देखो इसके अंदर 3 सेक्शंस है, 125, 126 एंड 127. 125 में जनरल रूल है कि आपको राइट बता दिया गया कि भाई मेंटेनेंस का राइट बनता है, किन लोगों का राइट बनता है, किस सिचुएशन में राइट डिफीट भी हो सकता है, ये आपको बता दिया. 126, 127 किस बारे में बात कर रहे हैं कि प्रोसीजर क्या है उस राइट को एनफोर्स करने का, किसके पास कंप्लेंट होगी, अगर मेंटेनेंस नहीं मिला तब क्या एक्शन कोर्ट ले सकती है एंड ऑल दैट. नाउ व्हाट आई फील कि अगर आप मेंटेनेंस किसी पर्सन को नहीं दोगे तो वहां पर एक वैकेंसी का सिचुएशन आ जाता है, डेस्टिट्यूशन जिसको आप कहते हो. जैसे हम क्या कहते हैं, इंडिया के अंदर ये जो छोटे मोटे चोर घूम रहे हैं, दे आर कमिटिंग थेफ्ट फॉर अर्निंग ब्रेड.
उनके पास कोई काम नहीं है इसलिए वो चोरी करने पे उतर है, ठीक है। तो अगर आप किसी को मेंटेनेंस नहीं दोगे तो हो सकता है कि कल को वो भी कोई क्राइम करने पे मजबूर ना हो जाए। सो फॉर दैट रीजन आई बिलीव कि चैप्टर 9 भी क्राइम प्रिवेंशन का तरीका है कि आप पहले ही उस पर्सन को इतना सिक्योर कर दो कि उसको कोई क्राइम करने की जरूरत ना पड़े, ठीक है। सो चैप्टर 8, 10, 11 and 9 आर कवर्ड अंडर क्राइम प्रिवेंशन कैटेगरी। अब एक और चीज आपको याद रखनी है कि जब मैंने आपको क्राइम प्रिवेंशन की बात कही, सेक्शन 1 ऑफ सीआरपीसी क्या कहता है कि कुछ इंडिया में एरियाज ऐसे हैं जहां पर सीआरपीसी अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। लेकिन इन लॉ नथिंग इज एब्सोल्यूट, ये लाइन अपनी लाइफ टाइम के लिए रट लो, इन लॉ नथिंग इज एब्सोल्यूट। इफ एनी वन ऑफ यू इज अ प्रैक्टिसिंग लॉयर तो आप रोज कोर्ट में देखते हो कि बेयर एक्ट में कुछ लिखा होता है पर आप कोर्ट में जाके उसको ऑपोजिट ही करके आ जाते हो। इनफैक्ट मैंने भी बहुत बार किया है कि हम खुद भी अपने इंटर्न्स को कहते हैं कि डोंट बिलीव व्हाट इज रिटन इन द बेयर एक्ट, वी आर हियर टू मैनिपुलेट द वर्ड्स, ठीक है। लॉयर का एसेट ही वर्ड प्ले होता है, आप यही करते हो। दैट्स व्हाई वी से दैट इन लॉ नथिंग इज एन एब्सोल्यूट, देयर इज ऑलवेज एन एक्सेप्शन ऑफ वेल एस्टैब्लिश्ड प्रिंसिपल। तो यहाँ पर क्या कहा गया कि कुछ एरियाज इंडिया में ऐसे हैं जहां पर सीआरपीसी अप्लाई नहीं होंगी, लेकिन उसका कुछ एक्सेप्शन है। सबसे पहले उन एरियाज की बात करते हैं। इफ यू सी सेक्शन 11 सेक्शन 1 तो वहां पर क्या लिखा है, स्टेट ऑफ नागालैंड एंड ट्राइबल एरिया। ट्राइबल एरियाज कौन से हैं वो बताए नहीं गए, तो अब वो कौन से होंगे उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, शेड्यूल 6 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को हम रेफर करेंगे। वहां से आपको एक ट्रिक मिलेगी, ATMM, ठीक है। आप इसको ऐसे याद रख सकते हो, ATM और एक एक्स्ट्रा M जी, या जो भी आपको ट्रिक अच्छी लगती है, ठीक है। इसमें कौन कौन से एरिया आ गए आपके, आसाम, त्रिपुरा, मेघालय एंड मिजोरम। इसमें एक मणिपुर भी है लेकिन वो हमने इंक्लूड नहीं किया, ट्राइबल एरियाज में आता है लेकिन यहाँ पर वो इंक्लूडेड नहीं है। तो ये चार एरियाज हैं एंड अपार्ट फ्रॉम दीज स्टेट ऑफ नागालैंड जहां पर सीआरपीसी नहीं अप्लाई होगा, लेकिन कुछ एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन क्या कि चैप्टर 8, 10 and 11 शैल अप्लाई टू दीज एरियाज। पूरा सीआरपीसी एप्लीकेबल नहीं है, सिर्फ ये 3 चैप्टर्स। क्यों? क्योंकि ये एग्जीक्यूटिव एक्शंस हैं, पुलिस का एक्शन है, जो जुडिशरी फंक्शंस है वो स्टेट के अपने अलग लॉज हैं, लेकिन एग्जीक्यूटिव एक्शन हमारे यहाँ पर सेम रहे। तो ये आप ध्यान रख सकते हैं, ये बहुत बार जुडिशरी के प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में पूछ लिया जाता है। तो आपको ये चैप्टर नंबर याद होने चाहिए और ये एरियाज के नाम याद होने चाहिए। अब बात आती है सेकंड कैटेगरी की, जिसको मैंने कहा कि क्राइम रिड्रेसल कैटेगरी। क्राइम रिड्रेसल, एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, डू यू गाइस हैव अनदर क्लास आफ्टर दिस और यू गाइस आर फ्री फॉर लाइक 15 मिनट्स? मैम, देयर इज वन क्लास अराउंड 9 o'clock. ओके, सो आई लीव यू एट 8:50, इज इट ओके? या मैम, कंप्लीटली फाइन। क्राइम रिड्रेसल, क्राइम रिड्रेसल कैसी सिचुएशन है वेयर द क्राइम हैज ऑलरेडी बीन अकर्ड, क्राइम हो चुका, रोकने की कोशिश की नहीं की, दैट इज द मटेरियल, क्राइम हो चुका है। अब हमें क्या जरूरत है कि हम अपने जुडिशियल सिस्टम को एक्टिवेट करेंगे कि भाई उन तक जानकारी पहुंचाओ कि जैसा आपके एरिया में क्राइम हुआ है आप अब इस पे एक्शन लीजिए। पर क्या सीधा जज को बता देना काफी है? द आंसर इज नो। सबसे पहला स्टेप क्या रहेगा, टू इन्फॉर्म द अथॉरिटीज अबाउट द अकरेंस ऑफ क्राइम, ठीक है। क्राइम हुआ है ये आपको अथॉरिटीज को बताना है। Now you guys must be thinking कि मैम ने अथॉरिटीज क्यों लिखा, पुलिस क्यों नहीं लिखा। So every word has a reason behind it.
रिड्रेसल अगर आपको चाहिए तो जरूरी नहीं है कि खाली पुलिस के पास ही जाओगे इन्फॉर्म करने, आप डायरेक्ट मैजिस्ट्रेट के पास भी जा सकते हो. नाउ आई विल टेल यू हाउ. देखो दो अथॉरिटीज हैं जो क्राइम होने के बाद आपकी मदद करती है, पहली पुलिस, दूसरे मैजिस्ट्रेट साहब जिनको हम राजा भी कहते हैं. कोर्ट में मत जाके बोल दे. अब देखो इफ आफ्टर हैविंग द क्राइम कमिटेड अगेंस्ट यू यू डिसाइड टू अप्रोच द अथॉरिटीज एंड दैट अथॉरिटी टू बी स्पेसिफिक इज अ पुलिस ऑफिसर, तो आप कैसे शुरुआत करोगे? सीआरपीसी को पढ़ने का बेस्ट तरीका क्या है कि कभी भी बेयर एक्ट में दी गई सीरीज को मत फॉलो करो, वरना कभी समझ नहीं आएगा. एलएलबी में प्रोफेसर्स क्या कराते थे, सिलेबस में जो टॉपिक्स दिए बेयर एक्ट की सीरीज में उनको पढ़ा दिया और बोला बच्चों कोर्स खत्म. लेकिन ये तरीका नहीं है. बेयर एक्ट को पढ़ने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है कि पहले सेक्शन 1-40 कवर किए जाए. वहां से क्या होगा, आपको पता चल जाएगा कि सीआरपीसी में कौन कौन सी मशीनरीज काम करती है. उसके बाद डायरेक्टली जंप टू चैप्टर 12. पहले चैप्टर 12 को समझो, उसके बाद बाकी के चैप्टर्स पर आइए. चैप्टर 12 किस बारे में बात करता है, इन्वेस्टिगेशन बाय पुलिस. ठीक है, वहां पर पुलिस का इन्वेस्टिगेटिंग पावर हमने डिस्कस किया. एंड एज वी ऑल नो कि जैसे क्राइम होगा सबसे पहले आप लेमैन की लैंग्वेज में हम क्या कहते हैं कि भाई पुलिस में जाके कंप्लेन करो, FIR करा दो. ठीक है, तो क्या हो रहा है कि आप इन्फॉर्म कर रहे. इन्फॉर्म के नेक्स्ट स्टेप में क्या आ जाएगा, टू डिटेक्ट द क्राइम. जैसे ही उनको इन्फॉर्मेशन मिलेगी वो क्राइम डिटेक्ट करेंगे. डिटेक्ट कैसे करेंगे, इन्वेस्टिगेशन प्रोसीडिंग शुरू करें. तो चाहे आपको इन्फॉर्मेशन देनी हो या क्राइम डिटेक्ट कराना हो, आपको अल्टीमेटली आना पड़ेगा चैप्टर 12 में. चैप्टर 12 सेक्शन 154 से शुरू होता है. सेक्शन 154 में क्या लिखा है, अगर आप टाइटल कभी पढ़ो तो लिखा है इन्फॉर्मेशन इन कॉग्निजेबल केसेस. ब्यूटी ऑफ सीआरपीसी क्या है कि उसने FIR वर्ड यूज ही नहीं किया. पता नहीं हमें कहां से मिल गया कि हमने 154 की प्रोसीडिंग्स को FIR पढ़ना शुरू कर दिया. Can anybody tell me that is there any provision which mentions the term FIR in CRPC? कोई ऐसा सेक्शन है जो FIR टर्म यूज करता हो? Anyone? ओके, कोई बात नहीं. देखो विनोद इज सेइंग नो, इट्स ओके विनोद. सी FIR इज नॉट मेंशन अंडर सेक्शन 154 का हेडिंग क्या है, इंफॉर्मेशन एंड कॉग्निजिबल केसेस. हमने ये टर्म कहां से सीखा, सेक्शन 207 CRPC से. 207 क्या है कि जब केस का कमिटल होता है, जब ट्रायल प्रोसीडिंग शुरू होने लगे, जब कोर्ट कॉग्निजेंस लेने के बाद ट्रायल के लिए आपके केस को कमिट कर देती है, तो एक्यूज्ड का राइट होता है कि उसको सारे डॉक्यूमेंट्स का एक कॉपी दिया जाएगा. FIR की कॉपी होगी, ठीक है, चार्जशीट की कॉपी होगी एंड ऑल दी अदर रेलिवेंट डॉक्यूमेंट्स. फॉर एग्जाम्पल की जो सेक्शन 161 जो आप पढ़ोगे की स्टेटमेंट्स गिवन बिफोर द पुलिस ऑफिसर, वो स्टेटमेंट्स की कॉपी, ठीक है, अरेस्ट मेमो, इंस्पेक्शन मेमो एंड एवरीथिंग रिलेटिंग टू द केस. तो वहां पर 207 में एक वर्ड यूज किया गया है, कॉपी ऑफ फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट. वहां से हमने समझा कि अच्छा भैया 154 को हम FIR कहते हैं और तब से हम इसको FIR समझ रहे हैं. पर कोई ये नहीं पूछ रहा कि मैम यहाँ पे FIR तो लिखा ही नहीं. ठीक है, तो ये चीज आप लोग याद रखिएगा. सबसे पहला काम आपने 154 में जाके पुलिस को बता दिया. पर सवाल ये आता है कि मान लो विक्टिम ने तो बताया नहीं पुलिस को और पुलिस को खुद से ही पता लग जाए या फिर मैजिस्ट्रेट को खुद से पता चल जाए, तो उनके पास क्या ऑप्शन है? तो आप लोग यहाँ पे मार्क कर सकते हो या इफ यू गाइज आर मेकिंग एनी काइंड ऑफ नोट्स सो आप मेंशन कर लो.
पुलिस एंड मैजिस्ट्रेट्स खुद से सुओ मोटो एक्शंस भी ले सकती है। कहां पर? सेक्शन 157 क्लॉज 1 ऑफ सीआरपीसी। इफ यू सी वहां पर क्या लिखा है कि पुलिस ऑफिसर रिसीविंग द इंफॉर्मेशन अबाउट द ऑफेंस अदरवाइज। अदरवाइज का क्या मतलब है कि पार्टीज ने आके नहीं बताया कि मेरे साथ क्राइम हुआ या मैंने क्राइम किया, उनको कहीं और से खुद ही पता चला, या तो वो कहीं से जा रहे थे उन्होंने क्राइम होते हुए देख लिया, या आपने एक टर्म सुना होगा जिसको हम कहते हैं सीक्रेट इन्फॉर्मर्स। जैसे मूवीज में देखते हैं कि क्राइम पुलिस ऑफिसर्स के कुछ खबरी होते हैं जो उनको आके टाइमली बताते हैं कि सर इस एरिया में क्राइम हुआ है या होने वाला है, तो मान लो उन्होंने ही उन्हें आके बता दिया। तो ऐसे केस में 157 क्लॉज 1 में वो स्लो मोटो एक्शन लेते हैं और एफआईआर रजिस्टर कर सकते हैं बाय यूजिंग सेक्शन 154। वही सेम केस हो सकता है मैजिस्ट्रेट के पास भी आ जाए कि मैजिस्ट्रेट साहब के पड़ोस में क्राइम हो गया, वो कहीं अपनी फैमिली के साथ घूमने गए थे अपने ही जूरिस्डिक्शन में, उन्होंने देखा क्राइम हो रहा, तो अब वो क्या करें? सेक्शन 190 क्लॉज 1 सब क्लॉज सी, टेकिंग कॉग्निजेंस ऑफ अ केस इंफॉर्मेशन ऑफ विच हैज बीन रिसीव्ड बाय हिम ऑन द बेसिस ऑफ हिज ओन नॉलेज। खुद की नॉलेज के बेसिस पर उनको क्राइम के बारे में पता चला और उन्होंने उस क्राइम का कॉग्निजेंस लिया। तो देखो जरूरी नहीं है कि सिर्फ विक्टिम ही जाके इनको इन्फॉर्म करे कि सर मेरे साथ क्राइम हुआ है और मुझे आप कोई रेमेडी प्रोवाइड करो। पुलिस और मैजिस्ट्रेट भी अगर उनकी ड्यूटी, इसका क्या मतलब है कि सीआरपीसी उनको ड्यूटी बाउंड कर रहा है कि भाई अगर तुम्हें कहीं से पता चलता है क्राइम के बारे में तो आप शांत नहीं बैठोगे, आप वेट नहीं करोगे कि पार्टी आएगी तब मैं एक्शन लूंगा। नो, अगर आपके पास इंफॉर्मेशन आई है तो आपको प्रोसीडिंग्स शुरू करनी है। ठीक है, ये हमने स्वो मोटो एक्शन की बात। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन अराइज कि 154 में जब हम क्राइम के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं सो हु कैन गिव दैट इंफॉर्मेशन। वहां पर कोई ऐसा वर्ड नहीं लिखा विक्टिम, वहां पर एक टर्म मिलेगी इंफॉर्मेंट, जो इंफॉर्मेशन देता है। ये इंफॉर्मेंट कौन हो सकता है? तो कुछ लोगों से अगर पूछा जाए तो वो जर्नली कहेंगे मैम विक्टिम ही होगा, जिसके साथ क्राइम हुआ है वही देखेगा। नहीं, इन्फॉर्मेंट को भी दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है। यस, प्राइवेट पर्सन, बट वो पर्सन कौन कौन हो सकते हैं? विनोद, मैंने वो पूछा। देखो मैंने कहा इन्फॉर्मेंट को मैं दो कैटेगरीज में डिवाइड करती हूँ। एक वो जिसके पास डायरेक्ट नॉलेज है क्राइम की, एक वो जिसके पास डिराइव्ड या फिर एक्वायर्ड नॉलेज है क्राइम की। अब इसका क्या मतलब है? डायरेक्ट नॉलेज कौन कौन हो सकती है जिनके पास डायरेक्ट नॉलेज हो? विक्टिम, जिसके साथ क्राइम हुआ। इवन एक्यूज्ड कैन ऑल्सो गो टू द पुलिस एंड से सर आई हैव कमिटेड द क्राइम एंड आई वांट टू गेट माय एफआईआर रजिस्टर। आपने देखा होगा कि एक्यूज्ड क्राइम करके पुलिस स्टेशन जाते हैं और वो कहते हैं सर मैंने क्राइम किया आप एफआईआर रजिस्टर करो। तो एक्यूज्ड भी हो सकता है, या फिर आई विटनेसेस, किसी ने सड़क पे किसी आदमी को चाकू मारते हुए देखा, वो आई विटनेस है, तो वो भी जाकर इन्फॉर्मेंट बन के अपनी एफआईआर रजिस्टर करा सकते। अब आ जाता है आपका डिराइव या एक्वायर्ड नॉलेज, कि उनको डायरेक्ट नॉलेज नहीं है, ना तो उन्होंने क्राइम होते हुए देखा, ना उन्होंने क्राइम किया, ना उनके साथ हुआ, लेकिन उनको कहीं से पता चला। जैसे विक्टिम के साथ रेप हुआ, उसने आकर अपनी फैमिली को बताया, उसकी कंडीशन खराब है, वो बोल नहीं सकती, तो अब क्या होगा? उसके पेरेंट्स कैन बिकम दी इन्फॉर्मेंट एंड दे कैन गेट दी एफ आई आर रजिस्टर। वो पेरेंट्स आई विटनेस नहीं है, पर वो क्या है? वो हियर से विटनेसेस है। हियर से आपने एक टर्म सुनी होगी, हियर से एविडेंसेस की सब्सटैंशियलिटी बहुत वीक है एविडेंस लॉ में, पर लेकिन हियर से विटनेस के पास ये राइट होता है कि आप एफ आई आर तो रजिस्टर करा ही सकते। ठीक है, जिन्होंने कहीं से सुन लिया तो वो भी जाकर एफ आई आर करा सकते। यहां तक क्लियर है? यस मैम।
अब देखो फिर आप फर्दर चलोगे, जब हम सीआरपीसी पढ़ते हैं तो बहुत टाइप के आपको अलग अलग, यहाँ पर आपको आईपीसी जैसे कोई टर्म्स नहीं देखने मिलेंगे, यहाँ पे आपको रादर बहुत न्यू न्यू टर्म्स आप देखोगे, जैसे कि कॉग्निजिबल ऑफेंस एंड नॉन कॉग्निजिबल। अभी फिलहाल के लिए इतना याद रखो कि कॉग्निजिबल ऑफेंस वो है जिनकी सजा 3 साल से ज्यादा, इनकी सजा 3 साल से कम। जस्ट अभी डिटेल में नहीं डिस्कस कर रहे, टाइम भी नहीं है। कॉग्निजिबल ऑफेंस अगर हुआ है और इन्फॉर्मेशन पुलिस को देनी है तो कहाँ जाओगे? सेक्शन 154 में जाओगे और एफआईआर रजिस्टर। अगर नॉन कॉग्निजिबल केस हुआ, सेक्शन 155 शैल बी यूज्ड एंड एनसीआर शैल बी रजिस्टर्ड। एनसीआर बोले तो नॉन कॉग्निजिबल रिपोर्ट, ठीक है? वहां पर पुलिस आपकी कंप्लेंट रजिस्टर होते हुए भी, विनोद इज आस्किंग व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन एविडेंशियरी एफआईआर और एफआईआर। देयर इज नो टर्म लाइक एविडेंशियरी एफआईआर। आपने कहाँ सुना है ये टर्म? एविडेंशरी वैल्यू बोल रहे हो, एविडेंशरी वैल्यू ऑफ एफआईआर। तो आप मुझसे किसका डिफरेंस पूछ रहे हैं, एफआईआर और उसके एविडेंशरी वैल्यू का डिफरेंस? मुझे आपका क्वेश्चन ही नहीं समझ आया। देखो नहीं, एविडेंस, विनोद जी मुझे लग रहा है पूछ रहे हैं कि एविडेंशरी एफआईआर की एविडेंशरी वैल्यू क्या है। सी आप उसको एडमिसिबल डॉक्यूमेंट बना के कोर्ट में नहीं लेके जा सकते हो। मैं फिलहाल आपको इतना ही बता सकती हूँ कि सम पीपल से दैट इट इज कंसीडर्ड टू बी दी सब्सटेंशियल पीस ऑफ एविडेंस एंड सम पीपल से दैट इट इज नॉट अ सब्सटेंशियल पीस ऑफ एविडेंस। व्हाई दे से दैट इट इज नॉट सब्सटेंशियल पीस ऑफ एविडेंस? बिकॉज इट इज नॉट एन एडमिसिबल एविडेंस इन कोर्ट ऑफ लॉ। आप उसको क्यों, एफआईआर को क्यों नहीं हम एडमिसिबल एविडेंस मानते? क्योंकि वो एक वन साइडेड स्टोरी है। मान लो विक्टिम गया था, सर मेरे को मारा पीटा, मेरे से पैसे छीन लिए, मेरे घर में चोरी हो गई, तो वो एक वन साइडेड स्टोरी है, वो फैब्रिकेटेड भी हो सकती है। तो उस रीजन से उसका एविडेंशरी वैल्यू वीक हो जाता है, क्योंकि कोर्ट के दिमाग में पहले ये है कि भाई ये तो प्रोसिक्यूशन स्टोरी है ना, हमने अभी डिफेंस की बात तो सुनी नहीं है, हो सकता है कि विक्टिम झूठ बोल रहा हो। तो वहां पर आकर एविडेंशरी वैल्यू लैक कर जाती है। तो इसको हम किन पर्पसेस के लिए यूज कर सकते हैं? टू रिफ्रेश द मेमोरी, ठीक है, टू कॉरोबरेट द एविडेंसेस, टू कॉन्ट्रडिक्ट द स्टेटमेंट ऑफ द पार्टीज। कि अगर मान लो विक्टिम ने एफआईआर में कुछ लिखवाया लेकिन वो कोर्ट में आके कुछ और बोल रहे हैं, तो आप उसको कॉन्ट्रडिक्ट कर सकते। तो वो सपोर्टिंग पीस ऑफ एविडेंस हो सकता है, लेकिन एडमिसिबल पीस ऑफ एविडेंस हम उसको नहीं मानते। अभी आप उसको इतना ही समझो। क्लियर है विनोद? आई थिंक ओके, नाउ लेट्स गेट बैक टू द पॉइंट। आई वॉज सेइंग कि अगर कॉग्निजिबल ऑफेंस है तो 154 में एफआईआर कराओ, नॉन कॉग्निजिबल ऑफेंस है तो 155 में एनसीआर होती है। दोनों में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस ये है कि एफआईआर जब होता है तो हम कहते हैं कि भाई बड़ा सीरियस मामला है। यहाँ पर जैसे ही एफआईआर होगी, पुलिस को मैजिस्ट्रेट साहब के पास जाने की जरूरत नहीं है कि हमें इन्वेस्टिगेशन करना है सर परमिशन दे दो, हमें अरेस्ट करना है सर परमिशन दे दो। नो, उन्हें किसी परमिशन या वारंट की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप नॉन कॉग्निजिबल केस में डील करते हो तो आपको परमिशन लेनी पड़ेगी बिफोर स्टार्टिंग द इन्वेस्टिगेशन और बिफोर मेकिंग द अरेस्ट। तो ये आपने एक डिफरेंस ड्रॉ कर दिया, जिसकी वजह से प्रोसीजर्स भी अलग अलग हुए। एक बार आपको परमिशन मिल गई नॉन कॉग्निजिबल केसेस के लिए, इन्वेस्टिगेशन के लिए, तो फिर आप वैसे ही डील करोगे जैसे आप एफआईआर केसेस में करते हो। कि भाई ये नहीं सोचोगे कि लेस सीरियस ऑफेंस है तो इन्वेस्टिगेशन कम हो जाए, थोड़ा इसको लाइटली ले लिया जाए। नो, डू व्हाट एवर यू कैन डू अप टू योर बेस्ट टू फाइंड दी गिल्टी। क्लियर हुई बात? मैम, एनसीआर की फुल फॉर्म क्या होती है? नॉन कॉग्निजेबल नॉन रिपोर्ट। कॉग्निजेबल रिपोर्ट, यस। रिपोर्ट, ओके ओके ओके।
अब देखो इतना समझ लिया, नाउ आई एम गोइंग टू हेल्प यू विद अ वेरी क्विक चार्ट, जिससे आपको समझ आएगा कि सीआरपीसी में हम कैसे डील करेंगे इफ वी विल कमेंस द क्लासेस. सबसे पहले मैंने आपको बताया कि सीआरपीसी को पिक्चर में लाने के लिए ऑफेंस का होना बहुत जरूरी, ठीक है. जैसे ही ऑफेंस होगा आप उसकी इंफॉर्मेशन दोगे टू इधर पुलिस और टू दी मैजिस्ट्रेट. इंफॉर्मेशन आई है तो या तो एफआईआर फॉर्म में होगा या एनसीआर फॉर्म में. इंफॉर्मेशन आपकी 154 टू 156 में जाएगी, ठीक है. सेक्शन में क्या है, इट इज नॉट पॉसिबल फॉर मी टू टेल यू ईच एंड एवरीथिंग राइट नाउ इन दिस क्लास, पर इतना समझो कि इंफॉर्मेशन है. उसके बाद इंफॉर्मेशन आते ही आप क्या शुरू कर दोगे, इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दोगे. इन्वेस्टिगेशन आपका 157 टू 167 रन करता. जैसे ही पुलिस इन्वेस्टिगेशन खत्म करेगी आप एक रिपोर्ट तैयार करते हो, जिसको कुछ लोग पुलिस रिपोर्ट, चलान, फाइनल रिपोर्ट या फिर चार्जशीट भी कहती है. ये आपका कहाँ आता है, 168 टू 176 में आता है. इसमें बहुत सारी चीजें कवर हो गई हैं, इंक्वेस्ट एंड एवरीथिंग, वो हम क्लास में डिस्कस करेंगे, डोंट वरी. रिपोर्ट तैयार कर ली कि भाई हमने इन्वेस्टिगेशन में क्या क्या ढूंढा, हमारे हिसाब से क्या एविडेंस है, कौन गिल्टी है. आप वो रिपोर्ट क्या करोगे, मैजिस्ट्रेट साहब के पास सबमिट कर दोगे. मैजिस्ट्रेट साहब उस रिपोर्ट के बेसिस पर कॉग्निजेंस लेते हैं. कॉग्निजेंस का सिंपल मतलब है टेकिंग जुडिशियल नोटिस कि भाई मेरे पास ये फाइल आ गई, मैंने देख लिया, ओके ये पार्टीज हैं, ये एफआईआर हुआ था, ये क्राइम की स्टोरी, ठीक है. कॉग्निजेंस का मतलब है कि बस फाइल पढ़ना है और कुछ नहीं. कॉग्निजेंस लेने के बाद आप लोग मुझे बता सकते हैं नेक्स्ट स्टेप क्या होता होगा कोर्ट के अंदर. आप में से कुछ लोग हैं जो कोर्ट प्रैक्टिस करते हैं, विनोद इज सेइंग यस, देन टेल मी विनोद व्हाट इज द नेक्स्ट स्टेप आफ्टर टेकिंग द कॉग्निजेंस. देखो मैं ही बता देती हूँ, टाइम नहीं है. यहाँ पे क्या होता है, समन्स भेजे जाते हैं पार्टीज को, नोटिस कि भाई आपके अगेंस्ट ट्रायल शुरू हो रहा है, आज हम एक्यूज को भेजते हैं. ट्रायल शुरू हुआ, ट्रायल का नेक्स्ट स्टेज क्या है, एविडेंस. एविडेंस रिकॉर्ड होगा, जजमेंट. जजमेंट में क्या होगा, एग्जीक्यूशन ऑफ जजमेंट. अब एग्जीक्यूशन दो ही तरीके से होगी, या तो एक्विटल करेगी कोर्ट या फिर कन्विक्ट करेगी कोर्ट, राइट. अगर कोई एग्जीक्यूशन से सेटिस्फाई नहीं है तो फिर हम क्या करते हैं, करेक्शनल मेजर्स में जाते हैं. करेक्शनल मेजर्स कौन कौन से हैं, अपील, रिविजन, ठीक है, ये सब. इन्वेस्टिगेशन, इंक्वायरी एंड ट्रायल. विनोद मैंने आपको वो मेंशन कर दिए, इन्वेस्टिगेशन ये रहा. कॉग्निजेंस इज द इंक्वायरी स्टेज ऑफ अ केस. इंक्वायरी क्या है, जज साहब आपको सामने रख के पूछेंगे, हाँ भाई आप ही हो ये, आपने क्राइम किया है. पुलिस से सवाल जवाब होगा कि सर आपने जो रिपोर्ट सबमिट की है इसमें इतना डिले क्यों है, क्या आपने सभी विटनेसेस को इंटेरोगेट किया था. सो दिस इज अ नॉर्मल क्वेश्चन आंसर सेशन दैट द कोर्ट कंडक्ट, उसको हम इंक्वायरी कहते हैं. बस इतना ध्यान रखना, इन्वेस्टिगेशन पुलिस कंडक्ट करती है और इंक्वायरी एंड ट्रायल कोर्ट का काम, ठीक है. सो ये एक रफ चार्ट है, इसके बीच में अभी बहुत सारे टॉपिक्स, सब टॉपिक्स रह जाते हैं आपके, जो हम ड्यूरिंग द क्लासेस ही डिस्कस कर पाएंगे. पर ये एक ब्रीफ आइडिया है कि इस तरीके से आपके क्रिमिनल प्रोसीजर्स रन करते हैं, और हम इसी सीरीज में अपने सीआरपीसी को
पढ़ने वाली है. इफ यू गाइज आर एक्सपेक्टिंग कि मैं आपको बेयर एक्ट में जो जैसे भी सेक्शन नंबर्स है उसी सेक्शन नंबर की सीरीज में पढ़ाऊंगी, तो ये मेरे लिए पॉसिबल नहीं होगा और ना ही आपके लिए बेनिफिशियल होगा. सो इट वुड बी बेटर दैट इफ यू गाइज हैव फेथ इन मी तो जस्ट फॉलो माय एडवाइस कि जो भी सीरीज हम फॉलो कर रहे हैं उससे पढ़ोगे तो कोर्ट प्रैक्टिस में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी. इज इट क्लियर टू एवरी वन? एग्जीक्यूशन वाला पार्ट समझ में नहीं आया. एक तो आपने एक्विटल बताया और दूसरा आपने वो बताया कन्विक्शन. तो एक्विटल वाले पार्ट में तो आपने वाली चीज बता दी कि अपील और रिवीजन वाला, ये इसमें क्या आता है? नहीं, एक्विटल हो तो भी आप करेक्शनल मेजर्स में जा सकते हो, या कन्विक्शन होगा तब भी आप करेक्शनल मेजर्स में जा सकते हो. सपोज एक्यूज्ड को आपने 10 साल की कन्विक्शन दी है लेकिन ऑफेंस में मैक्सिमम सजा 20 साल गिवन है, लेकिन कोर्ट उसको 10 साल के लिए कन्विक्ट करती है, तो भी विक्टिम के पास राइट है कि वो ये ग्राउंड लेकर कि सर उसको लेसर अमाउंट ऑफ पनिशमेंट दिया गया है जिससे मैं सेटिस्फाई नहीं हूँ, तो आप कन्विक्शन के अगेंस्ट भी अपील या रिविजन में जा सकते हो. तभी मैंने यहाँ ए के नीचे आरो नहीं लगाया, मैंने यहाँ बीच में आरो लगाया कि एग्जीक्यूशन प्रोसीडिंग्स भले ही एक्विटल आया या कन्विक्शन, दोनों में आपके करेक्शनल मेजर्स फॉलो होते हैं, दैट इज अपील एंड रिविजन. ठीक है मैम, थैंक यू. हेलो मैम. यस मैम, एक्चुअली मैं अभी फाइनल ईयर में हूँ एलएलबी, तो मेरे को थोड़ा गाइड कर सकते हैं कि कौन से चैप्टर वाइज में, मतलब कॉन्सिक्वेंस में कैसे पढ़े? लाइक मैंने ना अभी ना क्लासिफिकेशन ऑफ कोर्ट्स पढ़े मैंने, उसके बाद मैंने अरेस्ट पढ़ा, अरेस्ट के बाद मैंने डायरेक्ट इन्वेस्टिगेशन चालू किया, तो थोड़ा मेरे को बताएंगे एक सिक्वेंस वाइज में, मतलब मेरे को थोड़ा हेल्पफुल हो जाएगा. मैंने अभी क्लास में बोला कि क्लासेस स्टार्ट करेंगे तो हम क्या फॉलो करेंगे कि पहले सेक्शन 1-40 पढ़ा जाएगा. उससे क्या होगा, सीआरपीसी का इंट्रोडक्शन आपका कवर हो जाता है और क्या क्या पोस्ट है, क्या कौन कौन सी मशीनरीज है वो हम समझ जाएंगे. उसके बाद मैं नहीं सजेस्ट करती कि आप डायरेक्ट अरेस्ट करो, क्योंकि अरेस्ट में सेक्शन 41 बात करता है आपका कॉग्निजिबल केसेस में, फिर 41A में आपके नोटिसेस आ जाएंगे, तो वो समझने में थोड़े थोड़े डाउट्स बच्चों को आ जाते हैं. तो आई सजेस्ट कि 40 के बाद सीधा यू स्टडी चैप्टर 12. चैप्टर 12 में इन्वेस्टिगेशन जब कंप्लीट हो जाए तब आप अरेस्ट के चैप्टर पे वापस आइए. ठीक है, अरेस्ट पढ़ लिया, उसके बाद चैप्टर 13 पढ़ो, दैट इज योर ज्यूरिसडिक्शन. ठीक है, ज्यूरिसडिक्शन के बाद कॉग्निजेंस पढ़िए कि कौन से कोर्ट के पास पावर है कॉग्निजेंस लेने की. फिर कॉग्निजेंस के बाद वेरियस ट्रायल्स, ट्रायल्स जैसे ही खत्म हो जाएंगे तो आपका जजमेंट और एग्जीक्यूशन, ये जो लास्ट के मिसलिनियस चैप्टर हैं, ये सब आ जाते हैं. इसी में आपका पूरा सीआरपीसी बेयर एक्ट कवर हो जाता है. एनी अदर डाउट्स? मैम आप सीआरपीसी के अलावा और कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं? इन जेजेसी जी आई टेक आईपीसी एंड कॉन्स्टिट्यूशन. आईपीसी एंड कॉन्स्टिट्यूशन, ओके ओके. हेलो मैम, आपने पहला क्या बोला, इन्वेस्टिगेशन, करेक्ट ना? यस, चैप्टर 12. सो इन्वेस्टिगेशन, अरेस्ट, उसके बाद कौन सा? उसके बाद आप जाओगे ज्यूरिसडिक्शन चैप्टर 13, देन सेक्शन 190 ऑनवर्ड्स कॉग्निजेंस. कॉग्निजेंस के बाद सीधा आ जाओ चैप्टर 6 पर, दैट इज योर समन्स एंड वारंट्स. ठीक है, फिर उसके बाद चैप्टर 20-21, ये जो आपके ट्रायल्स के चैप्टर हैं, फिर उसके बाद वाले जो भी रह जाएंगे चार्ज फ्रेमिंग, देन योर एग्जीक्यूशन, जजमेंट, अपील, ये सारे जो लास्ट के चैप्टर है, फिर उसको आप सीरीज में देख सकते हो, वो कोई दिक्कत नहीं है. लेकिन ट्रायल तक आपको एक कॉमन लॉजिक फॉर्म करते हुए पढ़ना चाहिए. ओके, डन डन डन. ओके, सो विद दिस लेट्स कंक्लूड द लेक्चर. होप टू सी यू और टू सी ऑल ऑफ यू इन द अपकमिंग लेक्चर्स. All the best with this. Thank you very much. Good night.